इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। एच.एच.लिंक्टस कफ सिरप सूखी खांसी के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाओं का मिश्रण है। यह मस्तिष्क में कफ केंद्र की गतिविधि को कम करके काम करता है। यह नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींक आना, गले में जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाता है। एच.एच.लिंक्टस कफ सिरप भोजन के साथ या भोजन के बिना एक खुराक और अवधि में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है तब तक आपको यह दवा लेते रहना चाहिए। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव मतली, परेशान पेट और दाने हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं तो सीधे अपने चिकित्सक से संपर्क करें। यह दवा चक्कर आना और नींद आने का कारण भी बन सकती है, इसलिए जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे चक्कर और भी खराब हो सकते हैं। इस दवा को लेते समय पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ लेना फायदेमंद होता है। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको लीवर की बीमारी है, ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक लिख सके। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।